हेलो दोस्तों, आज दोस्तों आप लोगों को मैं दिखाने जा रहा हूँ एक लावा मैक मशीन के बारे में। ये हमारी लावा मैक मशीन है। जैसे कि आप देख रहे हैं, ये लावा मैक मशीन में जो है बेरिंग का प्रॉब्लम होने की वजह से इसकी स्पिनिंग में जब भी ये जा रहा है तो बहुत ज़ोर से इसकी साउंड अब नॉर्मल नॉइस हो रही है। तो इस वजह से अब हमें ये कंफर्म करना है कि ये ड्रम का बेरिंग प्रॉब्लम है या अपनी इंडक्शन मोटर का प्रॉब्लम है। तो इसको पहले मैं चला ले रहा हूँ, आपको दिखा रहा हूँ। अभी हाई स्पीड स्पिनिंग में चला है, इसकी आवाज़ जो है बहुत ज़ोर से आवाज़ आ रही है। तो अभी मैं इसका बेल्ट भी निकाल करके फिर इंडक्शन मोटर। तो दोस्तों, जैसा कि आप देख रहे हैं, ये जो मशीन का साउंड जो है इतना ज़ोर ज़ोर से साउंड आ रहा था, तो इसलिए मैं बंद कर दिया। बंद करके पीछे वाला कवर खोला हूँ। देखते हैं इसका बेरिंग का प्रॉब्लम है या मोटर का प्रॉब्लम है। ये कवर खोल लिया हूँ। अभी मैं इसको बेल्ट निकाल के विदाउट बेल्ट चला के देखता हूँ। तो दोस्तों देखो, मैं इस मशीन का मैं बेल्ट निकाल लिया हूँ। देखिए, इसका मैं बेल्ट निकाल लिया हूँ। अभी मैं बिना बेल्ट के इस मोटर को चला के देखता हूँ। ये जो साउंड आ रहा है, जो आ रहा है, ये तो मोटर में आ रहा है साउंड। मोटर का जो बेरिंग है वो प्रॉब्लम हो रहा है। ये देखिए, ये बिना बेल्ट के मैं चला रहा हूँ। ओके, इधर से साउंड है। साउंड। तो दोस्तों, अब हम इसकी मोटर जो है इंडक्शन मोटर को मैं खोल लेता हूँ। अभी खोल लेने के बाद जो है इस पर हम मार्क लगा लेते हैं। पहले तो हमें स्टेप बाय स्टेप इसको डिसेंबल कर लेना पड़ेगा। तो इसे करने से पहले हमें जो है ना इस पर मार्क लाजिम करना पड़ेगा। देखिए, मैं इस तरह से इसके कवरों पे जो है मार्क कर लिया हूँ कि नेक्स्ट टाइम हमें असेंबल करते हुए कुछ प्रॉब्लम नहीं हो। तो इसके जो कनेक्टिंग जो नट बोर्ड्स जो लगे हुए हैं उसको मैं लूज़ कर लेता हूँ अभी। ये देखिए, पूरा डिसेंबल हो चुका है। इसका रोटर, वाइंडिंग और शाफ्ट वगैरह सारा कुछ भी डिसेंबल हो चुका है। अब मैं इसके बेरिंग जो है निकाल लेता हूँ। इसके भी बेरिंग निकाल लिया हूँ। ये देखिए, ये जो है ना इसके बेरिंग जो है ये डैमेज हो चुके हैं। इस वजह से है ना इसमें बहुत ज़ोर से साउंड आ रहा था जब भी स्पिनिंग में यूज़ कर रहे थे। अब ये मेरे पास नए बेरिंग है। इन बेरिंगों को जो है इस शाफ्ट में मैं लगा लेता हूँ अभी। ये देखिए, ये जो है बेरिंग जो है इसमें लगेंगे। तो ये इस वाले शाफ्ट पर और इस वाले शाफ्ट पर ये बेरिंग लगेंगे। ये देखिए, अभी मैं लगा लिया हूँ। लगा लेने के बाद जो हमें इसको जो है असेंबल कर लेते हैं। अभी दोनों बेरिंग जो है अब इसमें फिक्स हो चुके हैं। ये देखिए, आप देख सकते हैं। तो सॉफ्टली बहुत अच्छे से जो है अभी हमारा जो रोटर जो है घूम रहा है। अब इसकी पूरी में असेंबल कंप्लीट हो गई है। देखिए, सारा जिस तरह से हम लोग खोला था उसी तरह से वापस दोबारा मैंने असेंबल कर लिया है। अब इसको जो है मशीन में हमारे मशीन में इसको फिट कर लेते हैं। अब ये तो फिट हो गया है। तो जिस तरह से हमने खोला था उसी तरह से मैंने फ़िट कर लिया है। कर लेने के बाद अब ये जो बेल्ट जो है मेन ड्रम से जो है इसको अटैच कर लेते हैं। अभी अब मैं ये बेल्ट भी जो है इससे अटैच कर लिया हूँ मेन ड्रम से, और कनेक्शन वगैरह भी हो चुके हैं। 220 इसकी जो सप्लाई थी। अब हम इसको चला करके देखते हैं। तो अभी जो मैं स्टार्ट किया हूँ ये नॉर्मल स्पीड पे स्पिनिंग में चल रहा है। नॉर्मल स्पीड इसकी चल रही है। अब जिस तरह से हम लोग पहले जो स्टेप में चलाए हुए थे ना,